नमस्कार दोस्तों, दादा 420 मोटोब्लॉग यूट्यूब चैनल में फिर से आप सभी को दिल से स्वागत करता हूँ। आज बाजार से खरीद के लेके आया हुआ एक कुमुरा, तो इसी कुमुरा को मैं आज में काट के दिखाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को यही से शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, काटने से पहले कटारी को थोड़ा सा ढार कर लेती है। तो ये देखो दोस्तों, कटिंग अभी पूरी तरह से हो गया है। अभी सिर्फ बनाने के लिए बाकी है। आप लोगों में से कौन कौन अपनी माँ और अपनी बीबी को सब्जी काटने में मदद करते हैं, कमेंट करके बताइएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगली नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।